हेलो दोस्तों, मैंने अमेज़ॉन से मिनी रिमोट कंट्रोल कार बाय किया है जिसका प्राइस 700 है। अगर आप भी इस कार को बाय करना चाहते हो तो मैंने इसका लिंक नीचे दे दिया है, आप उस लिंक पर क्लिक करके इसे बाय कर सकते हो। चलिए मैं आपको इसे ओपन करके दिखाता हूँ और बताता हूँ कि ये कार किस तरह से चलता है। यह है हमारा मिनी रिमोट कंट्रोल कार। और ये है इसका रिमोट जिसकी हेल्प से हम इस कार को कंट्रोल कर सकते हैं। इस रिमोट को यूज़ करके कार चलाने के लिए सबसे पहले आपको इसमें एंटीना अटैच करना होगा, कुछ इस तरह। आप इस कार को चार्ज कर सकते हो कुछ इस तरह। चलिए मैं आपको इस कार को चलाकर दिखाता हूँ। अगर आपको ऐसे ही अच्छे टॉयज़ के वीडियो देखना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो।